तेज प्रताप यादव ने कहा, भाई को तो हम शुरू से ही आशीर्वाद दे रहे हैं। जी, आपका बेस वोट क्या है? एक मिनट आप बोलिए ना, अमित जी आप बोलिए। 2 दिन पहले तेजस्वी यादव ने जो वोटर लिस्ट का नंबर डाला था, क्या जयचंदों के कारण ये सब गड़बड़ी हो गई? अब क्या जयचंदों के कारण गड़बड़ी हुई नहीं हुई तो बताए होंगे ना वो आपको। क्या जयचंदों के कारण हुआ नहीं हुआ, अब भाई को तो हम तो शुरू से आशीर्वाद दे ही रहे हैं। बात हो रही है नहीं, हम तो बात नहीं हो रही है हमारी, लेकिन हम तो आशीर्वाद दे रहे हैं। इस चैनल में भी हमारे भाई देख रहे होंगे।